खेलूं। पीछे बैठ बैठ के ये बोर हो जाता है और आसपास के खिलाड़ी भी इसके पास जमा हो जाते हैं और इनमें से एक खिलाड़ी इसको उठाकर जो है ना वहाँ लेकर जाता है और इसने बाल भी पकड़ा हुआ है, फुटबॉल भी नहीं छोड़ा था। और पीछे सारे तमाम पर लोग इसको देखे बुरा हंस रहे हैं, वो मुस्कुरा रहे हैं। ये कुत्ता कहाँ से आ गया अचानक से।